भवति सततं प्रबला शरीरम् कामादयोऽप्यनुदिनं प्रदहन्ति चित्तम् मृत्योश्च नृत्यति सदा कलयन्ति दिनानि तस्मात्त्वमेव शरणं मम दीनबन्धु नमो नारायण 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 शरणं महाप्रभु चरण पंकजरे कोटि प्रणाम जणे सिद्धार्थ भक्तिर नियारा कार्यक्रम न भोगिब जमदंड को आपण मानको स्वागत दर्शक बंधु पूर्व अध्याय रे आमे आलोचना करथिले जमराजंकर ये दरबार रे पापी मनुष्य को कि बलि भाव रे अकथनीय अत्याचार यंत्रणा प्रदान करंती जमराजंक निर्देश रे जमदूत माने एवं विभिन्न नरकर कथा को आमे मध्य गत अध्याय आलोचना करी सालि छे 84 लक्ष जोनी रूपक नरकरु आमे विभिन्न विभिन्न मुख्य मुख्य नरक कथा आमे वर्णना करी छे आजी सेई नरकरे को पापर कले काही की नरक भोगे मनुष्य काही की ये जमपुरर दक्षिण द्वार को प्रवेश करे नरक एमिति को पाप करे की अर्थात आजिर विषय वस्तु होचंती पापर स्वरूप आउ तदनुरूप दंड गरुड़ जिज्ञासा करिले महाप्रभु ये जो जमराजंग पकरे 84 लक्ष नरक ये जोनी ये पाप द्वारा ये नरक भोग मते ठीके प्रभु बुझेई दियंतु बुझेई दियंतु बुझेई दियंतु कौन बुझौ जमती सुण सुण गरुड़ हे पचारिलु जाहा सुण सुण गरुड़ हे पचारिलु जाहम संखे परे बुझाइम कहु अछि ताहम हरि बोल विषया सुख भोगरे होइन उन्मातम जेउ नर नीति प्रति तहि आसकतम धर्मा धर्म शुभा शुभ न करे विचार गुरु गौर बन मानी केते करे पाप आ गया गुरु गौरव किछि आज्ञा जिए न माने विषया सुख भोग रे जिए अनवरत माती करी जो मनुष्यटा भगवान को सुंदर संसार रे पाप कर्म रे लिप्त रहिला ताकू पापी बोली कुहा जाय एवं सेई पापी को स्वयं तु धर्मराज जम द्वार रे आपणकर विभिन्न रूपक नरक रे ताकू कोन करंती ना पकेई दियंती जम पूरे दंड भोगे से ही प्रस्तावे नर करु मुक्ति न हुआ से के जम राज भुवन रे तीनि गोटी द्वारम धार्मिक माने गमन करंती पत्वरे पूर्व पश्चिम उत्तर द्वार पथ दे ज्ञानी शुक्र ते सुजन गमन करई पूर्व पश्चिम उत्तर दक्षिण ये जो तीन द्वार पूर्व पश्चिम उत्तर
ଏଇପଟେ ଜ୍ଞାନୀ ଲୋକମାନେ ଯାଆନ୍ତି, ପଣ୍ଡିତମାନେ ଯାଆନ୍ତି, ଆଉ ଯେଉଁ ଦକ୍ଷିଣପୁର ରହିଲା ସେ ଦକ୍ଷିଣପୁରରେ ପାପୀକୁ ଆଜ୍ଞା ପ୍ରବେଶ କରାନ୍ତି, ପାପୀ ଦଣ୍ଡ ଏଠି ପାଏ। ଅର୍ଥାତ୍ ମନୁଷ୍ୟ ମନ ଭିତରେ ଅହଙ୍କାର ଯେତେବେଳେ ପଶି ଆସିଲା, ଏଇ ଆସକ୍ତି ଶବ୍ଦର ଅର୍ଥ ପାପ ଆଜ୍ଞା କେଉଁଠୁ ଉତ୍ପନ୍ନ ହୁଏ ନା, ପାପ ଯେତେବେଳେ ମୁକାର ଅହଙ୍କାର ଗର୍ବ ଯେତେବେଳେ ମନୁଷ୍ୟ ଶରୀରରେ ପ୍ରଥମେ ପ୍ରବେଶ କରେ, ପାପ କରିବାକୁ ହେଲେ ଛଅଟି ଅଙ୍ଗ ଦରକାର ପାପର। ଇଏ ଛଅଟି ଅଙ୍ଗରୁ ମୁଖ୍ୟ ଅଙ୍ଗ ହେଲା ଆଜ୍ଞା ମୁକାର। ଆଜ୍ଞା ଦ୍ୱାଦଶ ଶତାବ୍ଦୀର କଥା, ନଗର ହଉଛି ପାଣ୍ଡିଆ ନଗର। ଇଏ ରାଜା ଧର୍ମତ୍ପାଳକ ନାମକ ରାଜା ରାଜତ୍ୱ କରୁଥାନ୍ତି ପାଣ୍ଡିଆ ନଗରୀରେ। ଏଇ ପାଣ୍ଡିଆ ନଗରୀରେ ରାଜାଙ୍କର କୀର୍ତ୍ତି ଯଶ ଚତୁର୍ଦିଗରେ ଆଜ୍ଞା ବିମଣ୍ଡିତ ହଉଥାନ୍ତି। ଇଏ ରାଜା ଅନେକ ଧର୍ମଶାସ୍ତ୍ରରେ ନିପୁଣ, ନୀତିଶାସ୍ତ୍ରରେ ନିପୁଣ, ଅର୍ଥଶାସ୍ତ୍ରରେ ନିପୁଣ, ବୈଦିକ ଶାସ୍ତ୍ରରେ ନିପୁଣ। ଅର୍ଥାତ୍ ଇଏ ରାଜା ତାଙ୍କ ପାଖରେ ସମସ୍ତ ବିଦ୍ୱାନ ମଣ୍ଡଳମାନଙ୍କୁ ରଖିକରି ଗୁରୁବର୍ଗ ନ୍ୟାୟରେ ତାଙ୍କର ସେବା କରନ୍ତି ଏବଂ ତାଙ୍କଠାରୁ ନ୍ୟାୟ ନୀତି ଆଦର୍ଶ ଆଦି ଶିକ୍ଷା କରନ୍ତି। ସେଇ ରାଜାଙ୍କର ଏ ଯେଉଁ ପଣ୍ଡିତ ମଣ୍ଡଳୀମାନଙ୍କ ଭିତରେ ଆପଣଙ୍କର ବିଦ୍ୱଜ୍ଞାନ କୋଳାହଳ ନାମକ ଜଣେ ପଣ୍ଡିତ ଶୋଭା ପାଉଛନ୍ତି ରାଜାଙ୍କର ରାଜନଗରୀରେ। ଇଏ ପଣ୍ଡିତ ହେଉଛନ୍ତି ମହାନ ବିଦ୍ୱାନ, ଇଏ ପଣ୍ଡିତ ହେଉଛନ୍ତି ସର୍ବବିଦ୍ୟା ସର୍ବଗୁଣ ସମ୍ପନ୍ନା। ତାଙ୍କର ଗୋଟିଏ ଗୁଣ ହେଲା, ଇଏ ଏତେ ଜୋର ବିଦ୍ୱାନ ଥିଲେ ଯେ ତାଙ୍କର ବିଦ୍ୟା ବଳରେ ସମସ୍ତ ବିଦ୍ୱାନ ପଣ୍ଡିତମାନେ ହାରିଯାଉଥିଲେ। କିନ୍ତୁ ସବୁକିଛି ଥିଲେ ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କର ଅହଙ୍କାର ଏତେ ଦୂର ଥିଲା ଯେ ଇଏ ବିଦ୍ୟା ବଳରେ ଇଏ କ'ଣ କରନ୍ତି, କୌଣସି ପଣ୍ଡିତମାନଙ୍କୁ ଆଜ୍ଞା ଖାତିରି କରନ୍ତି ନାହିଁ, ଆଉ ସମସ୍ତ ପଣ୍ଡିତମାନଙ୍କ ଠାରୁ ସମ୍ମାନ ଚାହାନ୍ତି ଆଉ ଅର୍ଥ ରାଶି। ଯଦି କିଏ ପଚାରିଲା ପଣ୍ଡିତ ଟିକେ କ'ଣ ବୁଝେଇ ଦିଅନ୍ତୁ, ପଣ୍ଡିତ ଟିକେ କ'ଣ କହିଦିଅନ୍ତୁ, ଆଗ ଅର୍ଥ ବାହାର କର, ଜାତକ ଦେଖିବା ପାଇଁ ଅର୍ଥ ଆଗ ବାହାର କର, ଶୁଭ ଦେବୀ କେଉଁ କ'ଣ ଘର ଶୁଭ ଦେବୀ ଆଜ୍ଞା ଅର୍ଥ ଆଗ ବାହାର କର। ଅର୍ଥାତ୍ ଅର୍ଥ ଲୋଭୀ ଆଉ ଅହଙ୍କାର, କିନ୍ତୁ ଅନେକ ଗୁଣରେ ଗୁଣିଆ ଆଣସେ। ଆଜ୍ଞା ଜଣେ ଯଦି ପ୍ରକୃତ ପଣ୍ଡିତ ତାଠାରେ ଆଜ୍ଞା ମନେ ରଖନ୍ତୁ ଇଏ ଗୁଣ ଆଜ୍ଞା ଦେଖାଯିବନି। ପଣ୍ଡିତର ଲକ୍ଷଣ କ'ଣ ଆଜ୍ଞା, ଲଷ୍ଟ୍ରାବତ ପରଦ୍ରବ୍ୟେଷୁ ମାତୃବତ ପରଦାରେଷୁ। ଏ ଦୁଇଟି ପଦ ଯଦି ଯିଏ ପ୍ରକୃତ ପଣ୍ଡିତ ଆଉ ତାଙ୍କ ଯଦି ଜ୍ଞାନ ଥାଏ, ସେ ଜ୍ଞାନ ଯଦି ଅହଙ୍କାର ଆଣିଦିଏ, ତେବେ ଅହଙ୍କାର ଆତ୍ମପ୍ରବଞ୍ଚନା ଏବଂ ଗର୍ବ ତାର ହୃଦୟକୁ ଆଜ୍ଞା କଠିନ କରିଦିଏ, ଶେଷରେ ଗର୍ବ ତାକୁ ଧ୍ୱଂସାଭିମୁଖ ଆଡ଼କୁ ଟାଣି ଆଣେ। ଆଜ୍ଞା ଦିନେ ଏ ପଣ୍ଡିତଙ୍କୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରାଗଲା ବା କୌଣସି କାର୍ଯ୍ୟରେ, ଭାସ୍କର ଭଟ୍ଟାଚାର୍ଯ୍ୟ ତାଙ୍କର ସେଇ ରାଜାଙ୍କର ନଗରୀରେ ଏକ ସ୍କୁଲରେ ଭାସ୍କର ଭଟ୍ଟାଚାର୍ଯ୍ୟ ନାମକ ଶିକ୍ଷକ ଶିକ୍ଷକତା କରୁଥିଲେ ସେଇ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ, ଏବଂ ଭାସ୍କର ଭଟ୍ଟାଚାର୍ଯ୍ୟ ଏଇ ବ୍ରାହ୍ମଣ ମହାଶୟଙ୍କୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ କରି ଡାକିଛନ୍ତି। କେଉଁଠିକି ନା ତାଙ୍କର ସେଇ ବିଦ୍ୟାଳୟକୁ ଡାକିଛନ୍ତି। କୌଣସି କାରଣବଶତଃ ଭାସ୍କର ଭଟ୍ଟାଚାର୍ଯ୍ୟ ଅନୁପସ୍ଥିତ ରହିଲେ ବିଦ୍ୟାଳୟରେ, ଆଙ୍କୁ ନିମନ୍ତ୍ରଣ ହେଇଛି। ଇଏ ମଧ୍ୟ ରାଜକାର୍ଯ୍ୟରେ କ'ଣ ରହିଲେ ନା କୌଣସି କାରଣ ବ୍ୟସ୍ତ ରହିଲେ, କିଏ ନା ବିଦ୍ୱଜ୍ଞାନ କୋଳହଳ, ଇଏ ମଧ୍ୟ ଯାଇପାରିଲେ ନାହିଁ। ତାଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧିକୁ କ'ଣ କରିଲେ ନା ତାଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧି ଅପୂର୍ବ ଭାବରେ ତାଙ୍କର ପ୍ରତିନିଧିଙ୍କୁ ପଠେଇଲେ କେଉଁଠିକି ନା ବିଦ୍ୟାଳୟରେ ତାଙ୍କର ଜାଗାରେ ପହଞ୍ଚିବା ପାଇଁ, ଏବଂ ଯେଉଁ
पूर्व किसी अर्थ रही जाइए भास्कर भट्टाचार्य पाखे से भास्कर भट्टाचार्य से अर्थराशि आने बोले सच्चिदानंद भगवान की से जो प्रतिनिधि पठेले ना हूँ आज्ञा राम शास्त्री ये प्रतिनिधि बाबू जा पहुँचले प्रतिनिधि को सत्कार करागला प्रतिनिधि सब कार्य सारे भास्कर भट्टाचार्य नहांती भास्कर भट्टाचार्य जनैक पट शिष्य नाम हूँ आज्ञा जमुना प्रसाद ताकू कहीदेले कले एटी जमुना प्रसाद तुमर शिक्षक भास्कर भट्टाचार्य आसिले कही रखिब जे कि ये ब्राह्मण जो विद्वज्ञान कोलाहल ब्राह्मण कर अर्थ को यथाशीघ्र नहीं पहुँचे बासभवन ये जमुना प्रसाद सबू जाने ये जो कोलाहल महाशय पंडित महाशय जने गर्वी जने अहंकारी आउ कौन अत्यंत भाव समस्त को आज्ञा असम्मान करती विद्या बल ये जदिओ जाणी ये जदिओ प्रथम मुहूर्त किसी कही पार कि मनरे भय था जेहेतु भास्कर भट्टाचार्य पट शिष्य जेतबले ये भास्कर भट्टाचार्य को निर्देश दवापाई जमुना प्रसाद को कहले अर्थ यथाशीघ्र नहीं पहुँचब नहले कार्य खराब हम ये जो पद शुणिले जमुना प्रसाद जदि नदब तेब खराब मोड़ नब ये जमुना प्रसाद हठात तत्णात रागी करी उठिले शिष्य ये शिष्य को कौन कहती ना से राम शास्त्री कहती तुम ये जो गुरु विद्वज्ञान कोलाहल को जा कह जो अर्थ बाकी रही से अर्थ दिजाव आना कहीं दिजावनी कौन पर दिजावना ना तुम गुरु जड़े हूँ अहंकारी तुम गुरु जड़े हूँ गर्वी तेणु ये जो पैसा बाकी रही दिहबनी जदि दिहब तेब कौन कर ना मोर शिक्षक कौन सी अहंकारी आउ ये गर्वी को गोटे बोली पैसा देवे ना जाओ तुम्हें ये कथा तुम कोलाहल को गुरु को तुम्हें कहीदेव जमुना प्रसाद रे कथा शिष्यर कथा शुणिकी राम शास्त्री महोदय विद्वज्ञान कोलाहल पाखे सब कथा कहले विद्वज्ञान कोलाहल कहते कौन ना ये प्रचंड भाव रागिकी भास्करचार्य सहित तर्क जोगदेवाई कहले आज्ञा आज्ञा तर्कशास्त्र ही बहुत ज्ञान रु अज्ञान आड़ टाणी आने तर्क बल प्रभु को पाइब ना ये भास्करचार्य पाखक खबर आसा जे कि विद्वज्ञान कोलाहल सहित जदि तुम्हें पैसा नदब तेब तर्क भाग निय ये जितेबले भास्कर भट्टाचार्य शुणिले कथा थरिले कंपिले किए कहीं विद्वज्ञान कोलाहल सहित किए तर्क कर तर्क गले आज्ञा निश्चित हारिया को पड़ो मुंकर ज्ञान पाखे हारिजी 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 जमुना प्रसाद पाखे शिष्य पाखे कथा रखुंट किए ना भास्कर भट्टाचार्य जमुना प्रसाद कहले हे मोर पूज्य गुरुदेव आपण भय करंतु नहीं से कोलाहल को खबर दिंतु जदि आपण न जीवे मते आदेश दिंतु मुणकर ये अपमान को सह्य करी ना मु निश्चित भाव सहित तर्क मु लड़बी आज्ञा खबर दिगला भास्कर भट्टाचार्य आसवे ना तर पट शिष्य सहित तुम्हें तर्क कर विद्वज्ञान कोलाहल आउ जमुना प्रसाद पट शिष्य भास्कर भट्टाचार्य भितर तर्क हम चारे खबर विच्छुरित होगला तर्क दिन आसी पहुँचला जमुना प्रसाद पांड्यान राजा दरबार गले जमुना प्रसाद छोट बाड़कटीए डाकुए तो देखी दे समस्त राजगुरु मान समस्त पंडित मंडली विद्वान मंडली मंत्री मंडली ठो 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 हस मारे कहे विद्वज्ञान कोलहल भाई पंडित ये हूँ सामान्य बाड़क सहित पुणी ये तर्क करने को आए निश्चित हार निश्चित हार निश्चित हार आज्ञा आज्ञा अपूर्व भाव ये चलला प्रथम आरंभ रे तर्क भितरे गोटे चुक्ति रहिला जी हार आउ जी जितिबो
कौन दबो कहीं की हारिबो कहीं की जितिबो किए जितिबो किए हारिबो ये कथा ये पांडिया राज्य रे ये दुई जन योद्धा गोटे हूँ अबोध बालक जमुना प्रसाद आउ जणे होती ज्ञानी विद्व ज्ञान कोलाहल दिजन भितर तर्क चलिला तर्क चलिला तर्क चलिला ये राजा रानी सर्त रखिले धर्मपाल राजा आउ रानी सर्त रखिले भितर चुक्ति चलिला राणी कथा रहिला हे राजन जदि ये छोट पिलाटी हारी जाए तेबे मु सारा दिन आपणकर दासी ही की रही भी आ गया। राजा कहउचंती जदि ये पिला जितिबो ताले मु सारा राज्यर अधा भाग को मु कौन करिवि ना ये शिशु को प्रदान करिवि अर्थात राजा उ रानी को भितरे कथोपकथन भितरे चुक्ति हे गला आ गया। हारिले रानी हेबे दासी राजांकर सारा जीवन रानी रु दासी ये राजा दरबार रे विद्व ज्ञान कोलहल आ जमुना प्रसाद तर्क चलिला आ गया। विद्व ज्ञान कोलहल अनेक अनेक जटिल प्रश्न पचारि चली थांती किंतु जमुना प्रसाद भास्कर भट्टाचार्यंकर पूर्ण आशीर्वाद रु समस्त जटिल प्रश्न रु उत्तर प्रदान करि चल थांती उत्तर प्रदान करि चल थांती। एथरक जमुना प्रसाद को ये विद्व ज्ञान कोलाहल कहले एथर मु तो तुमको पचारिली तुम्हें एथर मत कौन पचारुच पचार कहे आप प्रस्तुत तो किए जमुना प्रसाद विद्व ज्ञान कोलाहल पचारुचार हाँ मु प्रस्तुत किंतु मन भितर से भय जाग्रत है कारण येड़ी की टे छोट पिला विद्व ज्ञान कोलहल पंडित जो कठिन परिश्रम प्रश्न बाची करुचंती से प्रश्नर समस्त उत्तर दे सारा ये जमुना प्रसाद प्रश्न रखुचंती क्या ना विद्व ज्ञान कोलाहल को कौन प्रश्न रखिले आपण ये राजदरबार रे आपण को राजा होचंती कौन ना जड़े पुण्यात्मा ठीक ना नहीं क्या विद्व ज्ञान कोलाहल पचार हाँ आम राजा पुण्यात्मा तेबे आपण को मोर प्रश्न ये राजा जने पुण्यात्मा नुहे पापी ताको प्रमाण करंतु ये कथा ये प्रश्न जेतले पचारी जमुना प्रसाद विद्व ज्ञान कोलहलंकर शैल भितर गम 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 झाड़ बाहरला सारा राज दरबार स्तब्ध होगला आज्ञा मुंड तलू करदे आज्ञा मुंड तलू करदे जो राजांकर जश कीर्ति एते मारी केमिति तांको पापी बोली करेबे कहले ये प्रश्नर उत्तर दे पारे किए ना विद्व ज्ञान कोलहल जानती आज्ञा जमुना प्रसाद उत्तर रखिले सारा राजा दरबार रे कहले राजा पुण्यवान किंतु राजांक नगरी रे जो प्रजा मानुंत समस्त धार्मिक नुहंती राजांकर कार्यला प्रजाक पाड़ा आउ प्रजाकटर समस्त अपराध को मध्य क्षमा दबा आउ प्रजांक पाखुर मध्य राजा खंजण आणती अन्याय ठार को मध्य खंजण आणुचंती राजांक नगर रे समस्त धार्मिक नुहंती धार्मिक विहून भी केत अच्छा अधर्मी केतक अच्छा ठार भी खंजण आणुचंती पाप को आणुचंती जदि राजा तांक पाप को आणिले राजा पापी हेले से पापरे भागी हेले बोले सच्चिदानंद भगवान की करताड़ी प्रकंपित हला राज दरबार हाँ ये आ गया अहंकार विद्व ज्ञान कोलहल को आज्ञा तलू को नहीं गले एड़े बड़ पंडित आज्ञा राजा मध्य करताड़ी मारे राजा ये आदेश दौंती जमुना प्रसाद को तुम्हें ही भविष्यतर राजा तुम्हें ही ये राजगादी में बसव सारा अधा राज्य आज्ञा दे दिले जमुना प्रसाद को एवं प्रमाण ही गला अहंकार मनुष्य को सदा सर्वदा तलू को नहीं जाए आउ ये अहंकार बलरे मनुष्य सदा सर्वदा पाप करिवो से कौन अहंकार बल दर्पम काम क्रोध समाश्रिताम
यही अहंकार नहीं आने मनुष्य भितरे हिंसा पुराण शास्त्र को निंदिब यही अहंकार पाई मिथ्या कपटता आचरण करिब यही अहंकार पाई दया धर्म बर्जन साधुजन को उपहास आपण अभद्र भाषा टिके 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 कथार आपण अभद्र भाषा कहउचंती आपण गुरुजन को मानुनांती आपण प्रत्येक दिन मद माछ मांसरे माती रहउचंती आपण कोण करचंती ना ये अहंकार पाई नीति आउ धर्मशास्त्र विरुद्ध आचरण करचंती आपण पर धन पर स्त्री हरण करिवार लागिचंती संसार आपण को भितरे प्रश्न उठी ईश्वर काहीं बुता पूजा करवा ईश्वर को काहीं मानवा आमे आज केतोटी पाप कथा कहलु ये अहंकार बलरु यही कथा आसी था निज को सर्वश्रेष्ठ बोली मणिबा आउ निज को सर्वश्रेष्ठ बोली ज्ञानी बोली प्रमाण करवा आउ सबू किछि थाई किनि पंडित थिले विद्वज्ञान कोळ किंतु विनर्मता नथिला सेथिपाई से आज्ञा कौन ना पापरे भागी वंती से हेउचंती विराट बड़ पापी कारण जणे न जानी कि पाप करिवो ताकू धरा जीवनी धर्मशास्त्र जानी करी जिए पाप को अहंकार को मन भितर आणी कि पाप करिवो सिला ताठु बड़ी बड़ अहंकारी पापी आ दुनिया रे केई नाम ते आज तो समय निर्देश देलेनी वाणी को विश्राम दउचू वाणी को विश्राम देवा पूर्वरु दुई पद से अनंत हरि नारायणंकर नाम ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते ओम नमो भगवते जगन्नाथाय ओम नमो भगवते राधा माधवाय ओम नमो भगवते वासुदेवाय ओम नमो भगवते श्री कृष्णाय हरि शरणं प्रभु।